हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अमन एग्ज़ाम वॉरियर। मेरा नाम अमन कुमार त्रिवेदी है और आप यहाँ मेरे CHSL 2019 का स्कोर कार्ड देख सकते हो, जिसमें मैंने 156 स्कोर किया था, जो बाद में नॉर्मलाइज होकर 172 के अप्रोक्स हो गया है। इसका टीयर 2 14 फरवरी को हुआ था, जिसका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। आप की तरह मैं भी इसके रिज़ल्ट के आने का इंतज़ार कर रहा हूँ, लेकिन कोरोना की वजह से ये और भी डिले होता जा रहा है। इससे पहले CHSL 2018 का जो एग्ज़ाम हुआ था, उसका फाइनल रिज़ल्ट आना लास्ट जून में था, लेकिन उनका अभी तक ना तो स्किल टेस्ट का रिज़ल्ट आया है और ना उनका DV कंडक्ट हुआ है। तो उनका फाइनल रिज़ल्ट आना भी मुश्किल लग रहा है और ऊपर से कोरोना कंडीशंस भी चल रही है। अगर कोरोना कंडीशंस नॉर्मल होती है तो संभावना है कि CHSL 2019 का टीयर 2 का रिज़ल्ट जुलाई एंड में आएगा और उसके लगभग 1 या 1.5 महीने बाद ही टाइपिंग कंडक्ट हो जाएगी। तो जिसका जो जनरल से बिलोंग करता है, अगर उसके मार्क्स 225 के अप्रोक्स है तो वो टाइपिंग की प्रैक्टिस रेगुलरली करता रहे, क्योंकि टाइपिंग का टाइम बाद में नहीं मिलेगा, टीयर 2 के बाद में नहीं मिलेगा। तो धन्यवाद एंड लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।